महाराष्ट्र जलगांव जिले में आने वाली खानापुर गांव में पूरे दिन पहले शुरू हुए बूंद जल क्रांति अभियान योजना के तहत गांव में विधिवत रूप से पूजा अर्चना कर जेसीबी मशीन के माध्यम से नदियों में गड्ढा खोदकर जल बचाओ मुहिम की शुरुआत की गई। ज्ञात हो कि ये गैर राजनीतिक मुहिम है और ग्रामीणों के सहयोग से इसे सुचारू किया जा रहा है। रावेर से उमाकांत मराठी की रिपोर्ट।